नमस्कार दोस्तों, ट्रक एंड बसेस 96 में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे महिंद्रा ब्लेजो X55 के बारे में। दोस्तों, चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बगल वाले घंटे को भी जरूर दबाएं, जिससे हमारे सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, अगर आपको वोल्वो FN 400 HD की रिव्यू चाहिए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, चलिए हम आज का समय न गवाते हैं, अपना वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों, बात करें महिंद्रा ब्लेजो की इंजन से लेकर। दोस्तों, महिंद्रा ब्लेजो X55 इस इंजन से लेकर दोस्तों उसमें लगा है 7.2 लीटर का इंजन, जो कि 274 bhp इंजन प्रोड्यूस करता है। दोस्तों, बात करें महिंद्रा के मॉडल नंबर से, महिंद्रा का मॉडल नंबर है ब्लेजो X55 यानी 55। दोस्तों, इंजन में 274 bhp का इंजन लगा है 2200 RPM पर। दोस्तों, महिंद्रा ब्लेजो का मैक्सिमम स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। दोस्तों, इंजन की किस कंपनी का है, किस टेक्नोलॉजी का है? M-Power फ्यूल स्मार्ट कंपनी का है। दोस्तों, महिंद्रा ब्लेजो BS6 के बारे में हम बात कर रहे हैं। मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो 950 न्यूटन मीटर, 1100 से 1700 RPM तक। फ्रंट सस्पेंशन की बात करें, पैराबोलिक लिफ्ट स्प्रिंग सस्पेंशन है। दोस्तों, स्टीयरिंग टाइप, दोस्तों इसमें स्टीयरिंग टाइप की बात करें टेलीस्कोप पावर स्टीयरिंग लगा हुआ है, जो कि ड्राइविंग करते वक्त बहुत अच्छे से परफॉर्म करेंगे। ब्रेक टाइप की बात करें, फुल एयर ब्रेक सिस्टम है और ABS का भी सिस्टम। टायर 11R20 का उसका टायर है, 16 PR का। रियर एक्सल की बात करें, ल्यू बैंजो टाइप सिंगल रेडिकेशन फुली फ्लोटिंग एक्सल सेफ्ट का इसमें रियल एक्सल है। रियल सस्पेंशन की बात करें, सेमी इलेक्ट्रिकल लिफ्ट स्प्रिंग बोगी का सस्पेंशन लगा हुआ है। दोस्तों, बोगी का सस्पेंशन होता है दोस्तों, बहुत अच्छा होता है और बहुत बढ़िया से काम करता है। फ्यूल टैंक की बात करें दोस्तों, महिंद्रा ब्लेजो X55 में 330 लीटर का फ्यूल टैंक लगा हुआ है। ट्रांसमिशन की बात करें, ZF9 स्पीड कॉलर का गियर लगा हुआ है, जिसमें 1 रिवर है। व्हील बेस की बात करें, 4100 मिलीमीटर से लेकर 4100 मिलीमीटर बोगी है। नॉन बोगी क्या है? चढ़ाई लगने की क्षमता महिंद्रा ब्लेजो में बात करें तो 19% है। GVW 55 टन ग्रॉस व्हीकल वेट है इसका। मैक्स पावर 204.32 kW है, 2200 RPM का। एड ब्लू टैंक की बात करें, 42 लीटर का एड ब्लू टैंक है। चेसिस ग्रोथ सिस्टम 285 × 70 × 8.5 विथ 5 mm का चेसिस। इंटरनल रेन फ्रैक्सेंट में लगा हुआ है। सिस्टम वोल्टेज, दोस्तों इसमें बैटरी की बात करें तो इसमें 12 वोल्ट की 2 बैटरियाँ लगी हुई हैं। कैबिन की बात करें, सिंगल स्लीपर कैबिन लगा हुआ है, जिसमें AC का भी ऑप्शन रहता है। 7.2 लीटर का हाई टॉर्क के साथ। वारंटी की बात करें दोस्तों, महिंद्रा में वारंटी दी गई है 6 साल या 6 लाख किलोमीटर की वारंटी। दोस्तों, हम ये जो वीडियो है ये BS6 के नाम से फॉलो हम कर रहे हैं। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। दोस्तों, प्राइस की बात करें तो दोस्तों अभी ये BS6 है, इसका कोई प्राइस हमें पता नहीं लगा। नज़दीकी डीलर से संपर्क करने पर उन्होंने कहा कि 1 अप्रैल के बाद से ही इसका प्राइस निकल कर बाहर आएगा। दोस्तों, जैसे इसका प्राइस निकल कर आएगा बाहर, तुरंत हम आपको उसके लिए एक अलग वीडियो बताएंगे। दोस्तों, वोल्वो FN 400 HD की अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बगल वाले घंटे को भी जरूर दबाना,
जिससे मैं सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों एक बात और, आपको ट्रक एंड बस का रिव्यू देखना है या और किसी की बात का रिव्यू, किसी चीज़ का रिव्यू देखना है तो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताना। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय वंदे मातरम, जय भारत।